हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। मेरा नाम है डॉक्टर पुष्पेंद्र राज और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल स्पोर्ट्स विजय टीवी। फ्रेंड्स, आज का ये जो एपिसोड होने वाला है, बेसिकली ये जो सीरीज चल रही है फिजियो ज्ञान इन जस्ट 5 मिनट्स, उसके अंतर्गत होने वाला है। तो बात करते हैं फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। बहुत सारे पेशेंट्स, बहुत सारे नॉन पीपल, बहुत सारे जनरल एक क्यूरियोसिटी होती है कि बहुत सारे लोग ये जनरल मुझसे पूछते हैं या उनका एक क्यूरियोसिटी रहती है कि सर हम जब भी चलते फिरते हैं, एक्टिविटीज़ करते हैं, जो एक्टिविटीज़ करते हैं उसके बाद जो घुटनों के साथ जो मूवमेंट्स करते हैं तो उस जो साउंड आता है घुटनों के अंदर, जिसको अपन एक टर्म है नॉइजी नीज, या चलने फिरने पे उनको क्लिकिंग, क्रैकिंग, पॉपिंग साउंड आता है, या आम भाषा में बोलें कि घुटनों पर चलने फिरने में कड़कड़ की आवाज़ आती है। तो ये क्या नॉर्मल है या एबनॉर्मल है? अगर ये होता है तो इसके साथ कोई कंडीशन एसोसिएटेड है या तो ये कोई डरने की बात तो नहीं है इसमें। तो इस तरह के क्वेश्चंस जनरली हम लोग पूछते रहते हैं और ये उनका एक कंसर्न रहता है जनरली। तो फ्रेंड्स, इसी के रिगार्डिंग आज का टॉपिक होने वाला है, इसी पे हम लोग बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, बड़ा ये एक तरह का मिथ बस्ट टॉपिक है, तो एक जनरल पॉपुलेशन के लिए भी अवेयरनेस वाली बात है ये। तो इस वीडियो को पूरा देखें और जानते हैं कि ये एबनॉर्मल है या नॉर्मल है। तो बात करते हैं इसके बारे में। फ्रेंड्स, ये आपका अपना चैनल स्पोर्ट्स विजय टीवी, हेल्थ एंड फिटनेस सिंप्लीफाइड। तो फ्रेंड्स, जब भी नी मूवमेंट्स के टाइम पे ये क्लिकिंग, पॉपिंग, क्रैकिंग साउंड, या अपन नॉइजी नीज बोलते हैं इसको, या कड़कड़ का साउंड जो आता है, रिसर्च के हिसाब से कोई भी पैथोलॉजी के साथ ये एसोसिएटेड नहीं होता है। अल्टिल अनलेस अगर आपको कोई पेन नहीं है, अगर आपको दर्द के साथ क्लिकिंग, क्रैकिंग, पॉपिंग साउंड आ रहा है, तो ये किसी ना किसी पैथोलॉजी के साथ या किसी कंडीशन के साथ एसोसिएटेड माना जाता है। लेकिन अगर आपको इस तरह का साउंड या कड़कड़ की आवाज़ दर्द के बिना या पेन फ्री आ रही है, तो जनरली ये रिसर्च के हिसाब से माना जाता है कि ये कंप्लीटली कोई भी पैथोलॉजी या कोई भी इसके साथ एसोसिएटेड नहीं है। तो ये साउंड आना एक तरह से पूर्णतः सामान्य या कंप्लीटली नॉर्मल फिनोमिना होता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, जब भी नी जॉइंट से ड्यूरिंग मूवमेंट इस तरह का पॉपिंग, क्लिकिंग, क्रैकिंग, इस तरह का साउंड आता है, तो जो फैक्टर्स इसके लिए रिस्पॉन्सिबल माने जाते हैं उसमें नंबर 1 आता है आपके जॉइंट्स में जो फ्लूइड होता है वो जब भी मूवमेंट करता है जॉइंट के अंदर, उसको रिस्पॉन्सिबल माना जाता है। सेकेंडली, जो गैस बबल्स होते हैं जॉइंट्स के अंदर, वो भी एक रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स इसके लिए माने जाते हैं। तो अभी हमने यहाँ पे जाना कि कौन कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल रहते हैं इस तरह के पॉपिंग या क्लिकिंग साउंड के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे की मैसेज ये है कि जब भी इस तरह का साउंड, अगर आपको विदाउट एनी पेन या पेन उसमें नहीं है, उस कंडीशन में अब जब इस तरह का आपको साउंड आ रहा है, तो ये एक कंप्लीट नेचुरल और नॉर्मल फिनोमिना है। इसमें कुछ भी घबराने की जरूरत नहीं है, ये बहुत कॉमन सी बात है। लेकिन अगर आपको यही साउंड पॉपिंग, क्लिकिंग, क्रैकिंग, इस तरह का साउंड पेन के साथ अगर आपको आ रहा है, तो फिर उसमें आपको एक गुंजाइश रहती है, एक कंडीशन होती है कि कुछ ना कुछ यहाँ कोई पैथोलॉजी है या कोई कंडीशन है जिसके वजह से आपको पेन आ रहा है, प्लस पेन के साथ साथ आपको इस तरह का साउंड आ रहा है। तो ये एक डिफ्रेंशिएट करने वाली बात है जिसमें अपन ईजिली हम इस वीडियो के माध्यम से अपन जान पाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह के वीडियोस मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट कर दें। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।